हाँ जी वीरो, की हाल चाल जी सारिਆਂ ਦਾ? ठीक ठाक हो जी? सो कुदरत का प्रकोप फिर जारी हो गया। मीह अज फिर लगातार तो जबरदस्त पै रहा पूरा। पटियाले च भी अजे कई इलाकों में फिर तो लोग थोड़ा थोड़ा सैट होने लगे सी, क्योंकि पहले ही मीह बहुत जबरदस्त सी, पानी बहुत जबरदस्त सी। पर अज फिर दोबारे मीह ना पूरा जबरदस्त पै रहा, तो मैनू लगता भी ये मीह ने फिर पानी लिया देना। चलो यही कामना करिए भी सब अपने घरों घर ही ठीक ठाक रहन। बाकी ये अगे हुण जोर तो चल नहीं सकता किसी का, जो कुछ भी ये हो रहा।